हेलो दोस्तों, नमस्कार। देखिए, ये जो वीडियो है जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट 2019 को लेके है, जो 23 जून 2021 से स्टार्ट हुआ है और 28 जुलाई 2021 तक होनी है। देखिए दोस्तों, मैं बहुत सारा वीडियो अपलोड कर दिया हूँ कि कितनी मेरिट जाएगी, इस पे बिल्कुल आप ध्यान न दें। ठीक, आज का पैसेज मतलब कहें तो टॉपिक क्या रहा, उस पर आप बिल्कुल ध्यान न दें। ध्यान अगर आपको केवल देना है दोस्तों तो अपनी प्रैक्टिस पे देनी है, क्योंकि पहले ही मैं कह चुका हूँ कि जिन लोगों की पहले दिन पहले शिफ्ट में टाइपिंग टेस्ट मिला होगा, उन लोगों को कैसे अपनी तैयारी किए होंगे, क्या उन लोगों को कोई आइडिया था कि किस टाइप का पैसेज मिलेगा और किस टाइप का नहीं मिलेगा। वो लोग पहले दिन की शुरुआत पहले शिफ्ट से हुई होगी, उन लोगों को मन में डर ज़रूर लगा होगा, जैसे आज हम लोगों के मन में डर लग रहा है कि जिन लोगों का होना है कैसे होगा, उतना ही डर उन लोगों के मन में भी होगा। लेकिन देखिए दोस्तों, आप लोग प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस अगर आप करते हैं तो आपकी टाइपिंग टेस्ट बेस्ट जाएगी। बिल्कुल आप कट ऑफ पे, फाइनल कट ऑफ पे संदेह मतलब भरोसा ना करें। जो मतलब ये बहुत सारे यूट्यूबर हैं जो बना रहे हैं कि मेरिट इतनी जाएगी, 80 के ऊपर जाएगी, 70 के ऊपर जाएगी, 75 से ऊपर जाएगी। अरे यार, जब हम लोग की टाइपिंग टेस्ट चल रही है तब जैसे ही इसका कंप्लीट होगा, रिजल्ट तो आना तय है 1-2 महीने में, फिर से डीबी के लिए बुलाई जाएगी और फिर से जिनका सिलेक्शन होना होगा उनका तो होगा ही। लेकिन इसके टेंशन में आप न मरें, बिल्कुल टेंशन में न रहें कि मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। देखिए, सबसे बड़ी बात है हम अपना कर्म कर रहे हैं। ठीक, फल क्या आएगा इस पर बिल्कुल आप लोग भरोसा ना करें। ठीक, कर्म अपना कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, टाइपिंग टेस्ट अच्छी तरीके से सीखिए और प्रैक्टिस करते जाइए। ठीक, प्रयास आपका ये रहे कि अच्छी टाइपिंग स्पीड हो जाए। अभी जिन लोगों की मतलब 5-10 दिन में है, वो लोग बहुत ही अच्छे तरीके से तैयारी करें, बिल्कुल टेंशन ना लें और एक कट ऑफ वाली वीडियो बिल्कुल ना देखें, क्योंकि ये हम लोग को टेंशन देते हैं दोस्तों। मन करता है कि अरे यार कहीं सिलेक्शन नहीं होगा, उस दिन मूड ऑफ हो जाता है, हम लोग टाइपिंग नहीं करते हैं। तो आप लोग बिना झिझक का अपना प्रैक्टिस कीजिए और आप लोग केवल प्रैक्टिस पे ध्यान दें। रिव्यू देखना छोड़ दीजिए, रिव्यू देखने से कोई फ़ायदा नहीं है। टॉपिक आपके नसीब में जैसा लिखा होगा वैसा ही आएगा, पहले ही मैं बोल चुका हूँ। जितनी कट ऑफ जानी है वो जानी है। अभी बताइए दोस्तों, मोटा मोटी 14,000 बच्चों को बुलाया गया है, जिसमें से 60 से 65% बच्चे उपस्थित हो रहे हैं, मतलब 9,000 के आसपास बच्चे टाइपिंग टेस्ट देंगे। ठीक, 9,000 में लगभग 50% बच्चे फेल हो जा रहे हैं टाइपिंग टेस्ट में। देख लीजिएगा, लगभग 4500 बच्चे पास आउट होंगे टाइपिंग टेस्ट में। ठीक, एक कहने का अलग तरीका, आप कोई वीडियो देखिएगा जिसमें लगभग 60 से 65% वीडियो मतलब बच्चे उपस्थित हो रहे हैं, उसमें से 50% फेल हो रहे हैं। ठीक, और 50% पास हो रहे हैं तो लगभग डीवी में 3 गुना बुलाए जाने की संभावना है। तो डीवी के लिए मतलब 1400 करीब सीट है, तो 4200 बच्चे तो बुलाए जाएंगे। तो क्यों हम टेंशन में रहें कि हाँ हमारा टाइपिंग टेस्ट ख़राब हो जाएगा, कि नहीं हो पाएगा टाइपिंग टेस्ट। तो आप बिल्कुल अपना प्रैक्टिस करें, अच्छा जाएगा टाइपिंग टेस्ट। बिल्कुल आप ध्यान न दें रिव्यू पे, कट ऑफ पे, एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो भी बन रहे वीडियो, बिल्कुल आप ध्यान न दें, अपना कर्म कीजिए। आपके नसीब में अगर लिखी होगी ये नौकरी तो ज़रूर मिलेगा। ठीक, जो हम लोग को करना था, प्री में आप अच्छे स्टूडेंट थे तभी तो 14,000 बच्चों आपका सिलेक्शन हुआ है। तो आप बिल्कुल इस पर चिंता ना करें। ठीक, फिर से आप लोग बुलाया गया है, फिर से अगर अच्छे हम लोग हुए तो हम लोग का सिलेक्शन पक्का ही होगा। तो आप लोग बिल्कुल ध्यान न दें, एक्सपेक्टेड कट ऑफ रिव्यू पे अपना आप कर्म कीजिए, बेकार समय ना करें। देखिए दोस्तों, एक पुलिस की दौड़ होती है जिसमें हम रिव्यू देख के कुछ अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि वो टोटल प्रैक्टिस पे होती है। दौड़ने जाएंगे तो पुलिस की दौड़ निकलेगी। फिर से टाइपिंग टेस्ट हुआ दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट प्रैक्टिस पे है। ठीक, तो इसमें नसीब काम नहीं देगा। अगर अच्छा आप टाइपिंग टेस्ट करते हैं, टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी है, तो आपका सिलेक्शन पक्का होगा, अच्छा जाएगा। तो आप बिल्कुल ध्यान न दें। दूसरे की वीडियो पे आप देखना चाहते हैं देखिए, लेकिन मैं मना नहीं करता हूँ, लेकिन टाइम वेस्ट करने से बचें। रिव्यू ना देखें, एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखकर टेंशन ना लें। बार बार यही बात मैं कहता हूँ दोस्तों, प्रैक्टिस केवल करें, कर्म पर ध्यान दीजिए, फल की चिंता मत कीजिए। क्योंकि बहुत बच्चों की कमेंट आ रहे हैं, अरे यार 80 के ऊपर मेरिट जाएगी, अरे पता नहीं कितना जाएगा, कैसे हम जान गए। सबसे बड़ी बात है, जो कट ऑफ बने हैं मतलब लिखित एग्ज़ाम पे, रिटन एग्ज़ाम का, वो तो नॉर्मलाइजेशन पे बना है। अब इस पर कई लोग कह रहे हैं कि नॉर्मलाइजेशन में जो नंबर होते हैं, मार्क्स होते हैं, वो घटते नहीं हैं। अरे भाई, घट भी सकता है, बढ़ भी सकता है। जो अधिक क्वेश्चन, अब नॉर्मलाइजेशन का मतलब क्या होता है, जैसे 130 क्वेश्चन था तो कोई बंदा 130 किया और 90 सही किया, ठीक, तो उसकी गलती हो गई 40, तो 40 तो वो काटे आ जाएगा। ठीक,
अब देखा जाएगा, मान लीजिए कि एक और लड़का 90 क्वेश्चन सही करता है और उसने मात्र 110 क्वेश्चन किया था। ये 90 क्वेश्चन सही किया है और 20 क्वेश्चन गलत किया है। तो नॉर्मलाइजेशन में ये होगा कि जो 20 गलत किया मतलब 110 क्वेश्चन, उसको पहले वरीयता दी जाएगी, या जो 130 करके 90 क्वेश्चन सही किया गया है उसका बाद में हो जाएगा। तो यही होता है नॉर्मलाइजेशन का मतलब। अगर ये वीडियो अच्छा लगे और जो लोग भी बच चुके हैं उनके पास ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।